हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज के इस वीडियो में हम लेके आए हैं डिफरेंट टाइप के हियरिंग टेस्ट के बारे में कि आखिर कौन कौन से हियरिंग टेस्ट होते हैं, इस एज ग्रुप में कौन सा हियरिंग टेस्ट हमें कराना चाहिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को शुरू। और जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक करें, लोगों में शेयर करें। कौन से टेस्ट हैं जिसकी वजह से हम सुनवाई की जाँच कर सकते हैं। तो आज के टाइम में हर एक पर्टिकुलर एज ग्रुप के लिए हियरिंग टेस्ट अवेलेबल है। तो चाहे वो ओल्ड एज पीपल हो, चाहे यंग एज हो, चाहे इवन न्यू बॉर्न बेबीज हो, तो आज के टाइम में हर एक एज ग्रुप के लिए हियरिंग टेस्ट्स अवेलेबल हैं। अगर बच्चा एक दिन का भी है तो भी हम हियरिंग टेस्ट कर सकते हैं और पता कर सकते हैं कि बच्चे को सुनने में दिक्कत है कि नहीं है। और इतना एडवांसमेंट इसलिए हुआ है ताकि जितना जल्दी हमें बीमारी का पता चलेगा उतने जल्दी हम इलाज करा पाएंगे। अगर बच्चे को सुनने में दिक्कत है तो उसको डेफिनेटली बोलने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि जब बच्चा कोई आवाज़ सुना नहीं है, कोई शब्द समझा नहीं है, तो फिर वो बच्चा कैसे बोलेगा। तो जिसकी वजह से फिर आगे चल के दिक्कत होती है और बच्चों को स्पीच थेरेपी कराना पड़ता है। तो इसलिए जितना जल्दी हो सके बच्चे का या जो भी एज है, अगर आपको लग रहा है कि आपको सुनने में दिक्कत है तो भी आप हियरिंग टेस्ट कराएं। अगर न्यूबॉर्न पैदा हुआ है तो उसका भी हियरिंग बहुत ज़रूरी है।